हे गाइस, आज हमारे चिक्स का है तीसरा दिन और हमने चिक्स को डाला है एंटीबायोटिक एनरोफ्लॉक्सिन 1 ml 2 लीटर में और प्लस मल्टीविटामिन। इससे बर्ड को ग्रोथ करने में कोई दिक्कत नहीं होती। साथ में बैक्टीरिया की प्रॉब्लम अगर कुछ हो, इन्फेक्शन हो, वो भी ख़त्म हो जाती है। ये चीज़ बहुत बढ़िया रहती है बर्ड को लास्ट डे तक। और सबसे चीज़, आज हमने थोड़ा बर्ड को वेंटिलेशन भी दिया था डे में। वो चीज़ ऑक्सीजन के लिए सबसे बेस्ट है। और सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, चिक्स के लिए, टेम्परेचर। ये देखो, आप देख सकते हो एक एक चिक्स बैठा हुआ है। ये करना है टेम्परेचर।